Welcome back, guys. हम करेंगे sound question 1 to question 5. So before starting, I have an announcement. ये जो past papers आप देख रहे हैं, you can buy them by 16th August. और अगर आपने pre-order करना है, you have any queries, you have any questions, you can go ask me on Inkscribe1. This is my Instagram page. तो आप मुझसे पूछ सकते हो. And if you want to pre-order, you're welcome to do that. So yeah. So let's start. Question 1. A sound wave travels through air. The lines in the diagram show the positions of the particle of air at one particular time. Which distance is the wavelength of the wave? अच्छा, ये मैंने आपको पिछली एक दफा और आया था क्वेश्चन. सो आपको मैं बताता हूँ. कंप्रेशन. कंप्रेशन किस चीज को कहते हैं? कंप्रेशन जो चीजें कंप्रेस हो जाए, दिस इज फॉर एग्जांपल अ कंप्रेशन, बिकॉज इसमें the lines are more compressed. They are like more amount of lines in a particular जगह. So यहाँ कंप्रेशन होगा, यहाँ कंप्रेशन होगा जहाँ ज्यादा लाइनें हैं एक पर्टिकुलर जगह पे, और फिर यहाँ कंप्रेशन होगा. एंड देन अच्छा, रेयर फ्रैक्शन कहाँ होगा? रेयर फ्रैक्शन होगा यहाँ. रेयर फ्रैक्शन होगा क्योंकि यहाँ कम लाइनें हैं. यहाँ रेयर फ्रैक्शन होगा क्योंकि यहाँ कम लाइनें हैं. और यहाँ भी होगा क्योंकि वहां कम लाइनें हैं. तो हमने देखना है कि कौन सी ये जो दो डिस्टेंसेस हैं वो एक वेवलेंथ बनाए. इधर वी कैन सी कि ये जो रिफ्रैक्शन है, इधर ये वेव का बॉटम सिंबलाइज कर रही है, और जो उसका कंप्रेशन है वो वेव की टॉप का वो कर रही है रिप्रेजेंट. तो अगर हम यहाँ से, मगर अगर हम यहाँ से यहाँ तक का टाइम ले ले, एक कंप्रेशन एक रिफ्रैक्शन और एक और कंप्रेशन, एक कंप्रेशन एक रेयरफैक्शन एक और कंप्रेशन, दिस इज वन रेयरफैक्शन वन कंप्रेशन. अच्छा, दिस इज वन रेयरफैक्शन वन कंप्रेशन और वन मोर रेयरफैक्शन. So that means B is the right answer, I think. One B is the right answer. Okay. Anyways, let's move on. This is a fairly tricky question. So basically, what he is saying is that a man stands between two tall buildings P and Q. He is 50 meters from P and 200 meters from Q. He sounds a horn. ठीक है ना? He hears the first echo from building P, and 1 second later he hears the first echo from building Q. What is the speed of sound calculated using this information? अच्छा, आप ये देखें. बेसिकली वो बोल रहा है कि यहाँ से यहाँ तक आने में, और उसके बाद यहाँ वापस आके उसने एक एको सुनी है, और उसी टाइम ड्यूरेशन में, क्योंकि हॉर्न हर जगह पे वो अपना मतलब साउंड भेजेगा ना, साउंड प्रोड्यूस करेगा, हर जगह पे साउंड प्रोड्यूस करेगा. ड्यूरिंग दिस टाइम ये हो गया एक टोटल 100 मीटर्स, इफ यू डू द मैथ. क्योंकि अगर 50 मीटर्स लेफ्ट पे जाएगा, 50 मीटर्स राइट पे आएगा, राइट बैक टू द पर्सन. So that means there is an in total 100 meters. तो तब तक जब तक ये यहाँ वापस पहुंचा है, ये वापस पहुंच गया ना, तो इस वाली जो साउंड वेव जा रही थी उसने भी 100 मीटर्स कवर कर लिए. 100 मीटर्स कवर कर लिए. ठीक है ना? इसने 100 मीटर्स कवर कर लिए. तो अब वो बोल रहा है इस पॉइंट के बाद ही says कि 1 second later he hears the first echo from building Q. अच्छा, अब आपने देखा होगा कि यहाँ से यहाँ चला गया है और यहाँ से वापस आ गया. उसके बाद इस टाइम ड्यूरेशन में यहाँ से यहाँ तक पहुंच गया है और उसने 100 मीटर्स कवर कर लिए हैं. ठीक है ना? और इसके इसके 1 सेकंड के बाद, आफ्टर 1 सेकंड ऑफ लाइक, इसके 1 सेकंड के बाद ही हियर्स द एको फ्रॉम बिल्डिंग पी, बिल्डिंग क्यू, सॉरी बिल्डिंग क्यू. अब देखना, अब ये यहाँ से यहाँ जाएगा और उसके बाद वापस आएगा. अच्छा, 100 मीटर्स में पहले कवर कर लिया था, राइट? तो उसके बाद उसने एडिशनल 100 मीटर्स कवर किया है, और वापस आते हुए उसने फिर से 200 मीटर्स कवर किया है, राइट?
100 मीटर्स उसने ये कवर किया है और 200 मीटर्स उसने ये कवर किया, राइट? तो दैट मीन्स उसने 1 सेकेंड में 300 मीटर्स कवर किए है, ठीक है ना? 300 मीटर्स, सो दैट मीन्स 300 मीटर्स डिवाइडेड बाय 1, because that's how you get speed, will give you 300 meters per second. So that will give us B. 3. Sound travels at different speeds in each of the three states of matter, solid, liquid, and gas. Which row shows where sound travels fastest and where sound travels slowest? Acha, for a sound to travel like fast, the particles need to be more close together. The more close the particles are, the faster the sound will move. ठीक है ना? For example, if this is a solid, तो इसमें sound will move way faster than a liquid. ठीक है ना? तो क्योंकि it can like instantly shift positions. हालांकि liquid जो है ना, अगर liquid नहीं, for example gas, क्योंकि he's talking about the largest and the slowest. Gas के particles are far apart, so it takes time for the sound to travel. While जो solid के particles होते हैं, they're very compact. That's why sound travels faster in solids than in gases or liquids comparatively. So where does the sound travel fastest? It is the solid. उसके बाद second fastest होगा liquid, or the third fastest will be like the least fastest will be gas. So इधर हमें middle row का पूछा नहीं है. They haven't asked us about liquid. They only asked us about like the slowest and the fastest. So the D will be the answer. 4. What is one use of ultrasound? Cleaning jewelry. अल्ट्रासाउंड के कुछ ही रीजंस होते हैं, कुछ ही यूजेस होते हैं. वन ऑफ देम इज क्लीनिंग ज्वेलरी. ज्वेलरी हो गया. और उसके बाद नेटल स्कैनिंग भी होती है. नेटल स्कैनिंग क्या होती है? किसी बच्चे की, मतलब बच्चा, मतलब कहते हैं ना लोग अल्ट्रासाउंड करवा के, और दैट इज कॉल्ड नेटल स्कैनिंग. और उसके बाद एक और यूज होता है उसका, वो क्लीनिंग भी करता है, मतलब क्लीनिंग, ज्वेलरी क्लीनिंग. उसके बाद क्वालिटी कंट्रोल भी करता है. क्वालिटी कंट्रोल जैसे कि क्रैक्स हो जाए किसी चीज के अंदर, इट कैन आइडेंटिफाई क्रैक्स. ठीक है ना? और ऐसे ही, हाँ. तो ये इसका भी आंसर, बिकॉज इट इज अ रिपीटेड क्वेश्चन. सो दैट इट इज. सो दैट इज इट. थैंक यू फॉर वॉचिंग. आई होप यू एंजॉयड. अल्लाह हाफिज एंड टेक केयर.